Good morning. I'm Anil Agarwal, former Chief Manager, Punjab National Bank. So, we have already started preparation for RBI Assistant Main Examination. In yesterday's video, I advised you to attempt first mock test from the link that is available in description and comment column. In one of the videos yesterday, I told you why I am recommending this mock test and what is the use if you take it. It is just like you are attending a class where teacher is using a textbook and you are using another textbook. Then whatever he teaches, you will not be able to understand and there will be communication gap. Since I am making base of my videos on this mock test, that's why I advise you to subscribe to this mock test annual plan so that you can plan study as per my advice. The quality of mock test is very good. The users are appreciating me for recommending this mock test. Pricing is also low. So if you are using some other mock test and I am guiding you based on some other mock test, so there is a communication gap and it may not be effective for you. So my advice is, if you are thinking of following my advice, then take this mock test so that we are on the same wavelength. If I am talking about first mock test, you are able to take the first mock test from this series, not from any other mock test, because that will help you a lot. Because we have to take something as a basic thing and then we can move ahead. Now, if you have attempted the first mock test yesterday, you need not do any other mock test today, because for mains the length of mock test is too much. It is around 3 hours. So once you have spent 3 hours on a mock test, now you know your weak areas. The entire day will be spent in covering those areas. But all those users or viewers or candidates, those have not attempted the first mock test yesterday, they should do it today. So the entire day will be divided into various sessions of 1 hour each. 1 hour you will spend on English, half an hour rest, 1 hour on quant, half an hour rest, 1 hour on reasoning, half an hour rest. Then today you will do the static GK, half an hour. Half an hour you will watch the banking videos. The link is available in description column. Many questions will come from these videos. Then half an hour current affair on banking. Watch these videos. So this should be your schedule for the day. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. आरबीआई मेन की कैसे तैयारी करनी है, इसकी वीडियोस हम डाल रहे हैं. कल आपने मेरी वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने फर्स्ट मॉक टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने के लिए कहा था. लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में है. उसके अलावा मैंने एक वीडियो डाली कि आपको सक्सेस के लिए क्या करना है. देखिए, आप इसको इस तरीके से ट्रीट कीजिए जो ये मेरे सेशन है, कि आप एक क्लास अटेंड कर रहे हैं जहां एक टीचर आपको पढ़ा रहा है. अब टीचर एक पर्टिकुलर टेक्स्ट बुक से आपको पढ़ाई करवा रहा है और आपके पास दूसरी टेक्स्ट बुक है, चाहे सब्जेक्ट सेम है पर ऑथर डिफरेंट है, तो जो चैप्टर वो पढ़ा रहा है और जो आप पढ़ रहे हैं उसमें गैप रहेगा. जब वो गैप रहेगा तो आपको उतना फायदा नहीं होगा जितना फायदा होना चाहिए. इसी तरीके से यदि मैं अपने सेशंस को एक पर्टिकुलर मॉक टेस्ट सीरीज के आधार पर बना रहा हूं और आपके पास वो मॉक टेस्ट है ही नहीं, तो नेचुरली वो आपको उतना इफेक्टिवनेस नहीं आ रहा जितना आना चाहिए. तो मेरी एडवाइस ये है कि यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है मॉक टेस्ट, अच्छी बात है. नहीं किया है तो आज एनुअल प्लान जरूर ले लें. अब इसका फायदा क्या है? पहला, अच्छी क्वालिटी का मॉक टेस्ट है. दूसरा, रीजनेबली प्राइस्ड है. और तीसरा, हमारे सारे लेक्चर इसी पर बेस्ड हैं. तो क्या होगा कि हम सेम वेवलेंथ पे चलेंगे, एक ही रास्ते पे चलेंगे, तो रिजल्ट हमारा बेहतरीन आएगा.
जैसा कि हजारों कैंडिडेट्स का आया है। अगर आप देखते होंगे हर वीडियो के ऊपर लोगों के कमेंट्स पढ़ते होंगे, तो वहां से आपको क्लियर हो रहा है कि जिन भी लोगों ने मेरा कहना माना है उनको फायदा हुआ है और काफी हजारों की तादाद में लोगों को जॉब भी लग चुकी है। तो ये मेरी एडवाइस है, क्योंकि आपको तो लेना ही है, तो क्यों ना हम एक ही रास्ते पे चलें सब लोग। क्योंकि जब हमारे मन में विरोधाभास होता है तो हम कहीं पहुंच नहीं पाते हैं और उस अंतर द्वंद में ही बहुत वक्त बर्बाद कर देते हैं। तो जिन लोगों ने कल फर्स्ट मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर लिया है, आज वो मॉक टेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि मेंस का मॉक टेस्ट लंबा होता है, काफी टाइम लगता है, तो इसको गैप गैप से करना चाहिए। तो अगर आपने कल कर लिया है मॉक टेस्ट, तो आज आपका सिर्फ पढ़ाई पे पूरा टाइम लगेगा। और जिन लोगों ने कल नहीं किया है फर्स्ट मॉक टेस्ट, वो आज फर्स्ट मॉक टेस्ट कर लें। एक घंटा आप दे दीजिए इंग्लिश को, इंग्लिश में आपने वो चीजें पढ़नी है जो क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हो, फिर आधे घंटे का रेस्ट देना है, फिर एक घंटा क्वांट करना है, वो चैप्टर पढ़ने हैं जो क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, फिर आधे घंटे का रेस्ट देना है, फिर रीजनिंग करनी है, वो वाली रीजनिंग करनी है जो आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हो, फिर आधा घंटा स्टैटिक जीके को देना है, आधा घंटा आपने बैंकिंग की वीडियोस देखनी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, काफी क्वेश्चन इनमें से आते हैं, फिर आधा घंटा आप दे दीजिए करंट अफेयर ऑन बैंकिंग की वीडियोस पे। इसके अलावा इसमें कंप्यूटर्स भी आने हैं, तो एक घंटा कंप्यूटर को भी आप दे सकते हो। तो इस तरीके से आप तैयारी करिए तो आपको सक्सेस मिलेगी। ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू ऑल।